Hey everyone, this is Advocate Papia. I welcome you all in my channel Decode the Law. Let me tell you what is the topic of this video. Today in this video, I am going to discuss about anticipatory bail. What is anticipatory bail? What is the provision? And anticipatory bail file करने का क्या procedure है? And anticipatory bail file करने के लिए क्या condition fulfill करना mandatory होता है? These are the points that I am going to discuss in this video. Because at the end of the video, I'm going to tell you anticipatory bail से क्या question आपको judiciary में पूछा जा सकता है. Even in your law examination, anticipatory bail से क्या question आता है. I will discuss each and everything in this video at the end. In the first part of this video, I'm going to explain what is the provision. That is section 438 of the Code of Criminal Procedure. I'm going to discuss each and every subsection step by step ताकि आपके लिए आसान हो जाए इस concept को समझना. And याद रखना is very important. So at the end of the video, I'm going to tell you what are the points that you have to incorporate in your answer, and I'm also going to tell you some practical aspects or practical points that we face in the practical situation. So let's get started. So let's start with the meaning and concept of anticipatory bail. So anticipatory bail आखिर क्या है? Anticipatory bail ये जो term है, ये section पर use किया गया है और नहीं? So in order to find the answer, we have to analyze certain points. Number one is that the term anticipatory bail has not been defined or has not been used in anywhere in the Code of Criminal Procedure. मतलब CRPC में ये term कहीं भी use नहीं किया गया है, ठीक है? So CRPC में ये term कहीं भी use नहीं किया गया है, ठीक है? So हम लोगों को ये term आखिर मिला कहाँ से? हम लोगों को ये टर्म मिला फॉर द फर्स्ट टाइम फ्रॉम द लॉ कमीशन रिपोर्ट दैट इज 41st रिपोर्ट 1969. सो लॉ कमीशन एंड इट्स 41st रिपोर्ट जो है यहाँ से हम लोगों को मिला फॉर द फर्स्ट टाइम 1969 पर ये टर्म एंटीसिपेटरी बेल. आप ये पॉइंट्स नोट डाउन कर लीजिए बिकॉज ये पॉइंट्स वेरी मच इंपॉर्टेंट. इफ़ यू राइट दिस इन द एग्जामिनेशन यू विल गेट मोर मार्क्स. ओके, Now let's come to what is the meaning of the term anticipatory bail. So anticipatory bail क्या है? So anticipatory bail मतलब जहाँ पर आपको arrest होने से पहले bail दिया जाता है. So arrest होने से पहले bail दिया जाता है मतलब साधारण bail नहीं है, right? So ordinary bail में क्या होता है? Now let's understand just in a brief manner what is ordinary bail and anticipatory bail. Ordinary bail दिया जाता है after the arrest, right? So after the arrest, ordinary bail दिया जाता है. But in case of anticipatory bail, so at the very moment of the arrest, मतलब जहाँ पर आपको ये anticipation लग रहा है, मतलब आपके मन में एक मतलब कुछ anticipation हो रहा है that आप arrest हो सकते हो by the police officer for a non-bailable and cognizable offence at that point of time before the high court or court of session, आप anticipatory bail के लिए application कर सकते हो. So this is something which is extraordinary in nature. So in order to apply for the anticipatory bail, आपके मन में एक चीज़ होना पड़ेगा that apprehension. मतलब apprehension है आप arrest हो सकते हो. And ये apprehension genuine होना चाहिए, ये vague नहीं होना चाहिए, ठीक है? And court को all the apprehension and reason क्या है, आपको मतलब क्यों लग रहा है आप arrest हो सकते हो in the hands of the respondent, सब कुछ बताना पड़ेगा. and अगर court satisfy होते हैं तो आपको anticipatory bail दिया जाएगा. okay, now let's analyze the first subsection of section 438. so what subsection 1 is all about? Subsection 1 बोल रहा है that when any person has reason to believe. So ये reason to believe मतलब हम लोग समझेंगे with analysis. okay, अब तक के लिए आप समझ रखे reason to believe मतलब आपके मन में एक apprehension है आप arrest हो सकते हो. okay, so reason to believe that he may be arrested on the accusation of having committed a non-bailable offence, he may apply to High Court or Court of Session for the direction under this section. इसका मतलब जहाँ पर कोई इंसान को लग रहा है that वो non bailable offence पर arrest हो सकते हैं and उनके खिलाफ एक acquisition होगा regarding a non bailable offence, at that point of time वो High Court or Court of Session पर direction के लिए application file कर सकते हैं and that court may if it thinks fit direct that in the event of such arrest he shall be released on bail.
एंड देन कोर्ट अगर सेटिस्फाई हुए, मतलब एज इट थिंग्स फिट, मतलब कोर्ट को जो लग रहा है सही वो डायरेक्शन इशू कर सकते हैं। एंड मे आया हुआ है, मे मतलब डिस्क्रिशनरी नेचर, सो एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम डायरेक्शन इशू किया जाएगा एंड इन द इवेंट ऑफ सच अरेस्ट ही शैल बी रिलीज्ड ऑन बेल। ओके, नाउ लेट्स मूव राइट टू सबसेक्शन टू। ओके, सबसेक्शन टू स्टेट्स अबाउट दैट व्हेन द हाई कोर्ट और कोर्ट ऑफ सेशन मेक्स अ डायरेक्शन अंडर सबसेक्शन वन, मतलब जब हाई कोर्ट और कोर्ट ऑफ सेशन कोई डायरेक्शन इशू कर रहे हैं अंडर सबसेक्शन वन, इट मे इंक्लूड सच कंडीशंस दैट इन सच डायरेक्शन इन द लाइट ऑफ द फैक्ट्स ऑफ अ पर्टिकुलर केस एज इट मे थिंग्स फिट इंक्लूडिंग, मतलब कोर्ट जब कोई डायरेक्शन इशू कर रहा है अंडर सबसेक्शन वन, उस केस में जो फैक्ट्स एंड सर्कमस्टांसेस है उसको कंसिडर करके अगर कोर्ट चाहे कोई कंडीशन इम्पोज करके एंटिसिपेटरी बेल ग्रांट कर सकते हैं। ओके, सो व्हाट आर दिस कंडीशंस? क्लॉज ए बोल रहा है अ कंडीशन दैट द पर्सन शैल मेक हिमसेल्फ अवेलेबल फॉर इंटरोगेशन बाय अ पुलिस ऑफिसर एज एंड व्हेन रिक्वायर्ड। दैट मीन्स पुलिस ऑफिसर जो इंटरोगेट करता है फॉर द पर्पस ऑफ इन्वेस्टिगेशन, इसके लिए एक्यूज्ड का जो प्रेजेंस है वो मैंडेटरी है एंड एक्यूज्ड का जो प्रेजेंस है वो सिक्योर करने के बाद एंटिसिपेटरी बेल को ग्रांट कर सकते हैं। मतलब जब भी पुलिस इंटरोगेट करना चाहेंगे वो खुद को अवेलेबल करेंगे वो इंटरोगेशन के लिए। ओके, क्लॉज टू बोल रहा है दैट अ कंडीशन दैट अ पर्सन शैल नॉट डायरेक्टली और इनडायरेक्टली मेक एनी इंड्यूसमेंट थ्रेट प्रॉमिस टू एनी पर्सन एक्वेंटेड विद द फैक्ट्स ऑफ द केस सो एज टू डिसीव हिम फ्रॉम डिस्क्लोजिंग सच फैक्ट्स टू द कोर्ट और टू एनी पुलिस ऑफिसर। दैट मीन्स accused person directly or indirectly किसी को induce, threat और promise नहीं कर सकता है जो witness है एक case का, मतलब prosecution का जो witness होता है, और जो acquainted with the facts and circumstances, मतलब जहाँ पर कोई इंसान को कुछ मालूम है एक offense के बारे में, मतलब that person is known as acquainted with the facts and circumstances, उनको धमकाया और डरा के ये नहीं बोल सकता है कि आप ये इन्फॉर्मेशन कोर्ट को और पुलिस को नहीं दोगे, ऐसा काम नहीं करेगा तो एंटिसिपेटरी बेल ग्रांट किया जाएगा। नाउ क्लॉज थ्री स्टेट्स अबाउट दैट कंडीशन दैट द पर्सन शैल नॉट लीव इंडिया विदाउट द प्रीवियस परमिशन ऑफ द कोर्ट, मतलब विदाउट परमिशन ऑफ द कोर्ट वो इंडिया से बाहर नहीं जा सकता है। नाउ क्लॉज फोर स्टेट्स अबाउट सच अदर कंडीशंस एज मे बी इम्पोज्ड अंडर सबसेक्शन थ्री ऑफ सेक्शन 437 एज इफ बेल वेयर ग्रांटेड अंडर दिस सेक्शन, मतलब जो सारा अदर्स कंडीशन है जो बताया गया है अंडर सेक्शन 437 ऑफ द कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर सबसेक्शन 3, जो कंडीशन बताया गया है वहाँ पर वो कंडीशन इम्पोज कर सकते हैं। ओके, आई हैव मेड अ डिटेल्ड वीडियो ऑन सेक्शन 437, इफ़ यू वांट यू कैन चेक दिस लिंक इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स। सो सेक्शन 437 इज़ ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ से आपको जुडिशरी में क्वेश्चन पूछा जा सकता है एंड इवन इट इज़ वेरी मच इंपॉर्टेंट फॉर योर लॉ एग्जामिनेशन, सो यू कैन चेक दिस वीडियो आउट। नाउ subsection 3 states about that if such person is thereafter arrested without warrant, matlab suppose jahan par arrest kiya gaya hai accused ko without any warrant by the officer in charge of the police station on such accusation and is prepared either at any time of such arrest और एट एनी टाइम वाइल इन द कस्टडी ऑफ सच ऑफिसर टू गिव बेल, मतलब जहाँ पर विदाउट एनी वारंट देयर आफ्टर, मतलब बाद में अरेस्ट उनको किया गया है, उनको बेल दिया जाएगा जब वो इंसान कस्टडी में है और इज प्रिपेयर्ड आइदर एट एनी टाइम ऑफ अरेस्ट, उनको बेल दिया जा सकता है। He shall be released on bail, मतलब उनको रिलीज भी किया जा सकता है। And if a magistrate taking cognizance of such offence decides that a warrant should be issued in the first instance against that particular person, he shall issue a bailable warrant in conformity with the directions of the court under subsection 1. And उसके बाद जो magistrate उस offence का cognizance ले रहे हैं
सो कॉग्निजेंस लेने का फोर्थ तरीका होता है, ठीक है। ये सारा फोर्थ तरीका, मतलब फोर्थ जो पॉइंट्स है, आई हैव मेंशनड इन माय वीडियो, दैट इज़ ऑन सेक्शन 190 ऑफ द कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर, एंड देर इज़ अ वीडियो इन माय चैनल, आई हैव ऑल्सो पुट द लिंक इन द डिस्क्रिप्शन, यू कैन चेक दिस आउट इफ़ यू वॉन्ट। सो जो मैजिस्ट्रेट जो कॉग्निजेंस ले रहे हैं अंडर दिस सेक्शन, वो अगर चाहे कोई बेलेबल वारंट इशू कर सकते हैं एट द फर्स्ट इंस्टेंस, ओके, एंड वो वारंट इन कन्फर्मिटी विद द डायरेक्शन जो किया जा रहा है अंडर सबसेक्शन 1 पर, वो इन अकॉर्डेंस विद दैट पर्टिकुलर डायरेक्शन होना चाहिए, ओके। नाउ लेट्स एनालाइज सर्टेन पॉइंट्स, दीज आर द एक्चुअली प्रैक्टिकल पॉइंट दैट वी फेस इन द प्रैक्टिकल फील्ड, सो दीज आर द पॉइंट्स, नो वायर यू विल गेट, सो यू कैन नोट डाउन दिस पॉइंट्स एंड आई विल टेल यू हाउ टू इनकॉर्पोरेट दिस पॉइंट्स इन योर आंसर, ओके। सो लेट्स स्टार्ट विद व्हाट आर द फैक्टर्स टू बी कंसिडर्ड वाइल ग्रांटिंग एंटिसिपेटरी बेल। सो नंबर 1 इज दैट नेचर एंड ग्रेविटी, नंबर 2 प्रीवियसली अंडरगोन इम्प्रिजनमेंट, पहले भी कोई इम्प्रिजनमेंट हुआ था या नहीं, वो भाग सकता है मतलब एस्केप कर सकता है या नहीं, ऑब्जेक्ट ऑफ इंजूरिंग और ह्यूमिलेटिंग द एप्लीकेंट, मतलब जो इंसान है उनका कोई ऑब्जेक्ट है इन ऑर्डर टू यू नो ह्यूमिलेट द एक्यूज्ड पर्सन, ये सारा इंटेंशन है और नहीं है, वो सारा चीज़ को कंसिडर करके एंटिसिपेटरी बेल को ग्रैंड किया जाता है। नाउ लेट्स कम टू अनदर एस्पेक्ट, दैट इज़ consideration while giving anticipatory bail. क्या consider करना पड़ेगा in order to grant anticipatory bail? Number 1, nature and seriousness of the proposed charges. मतलब nature and seriousness क्या है जो charge और allegation लगाया गया है उस accused के खिलाफ। Number 2, the context of the events likely to lead to the making of the charges. मतलब जहाँ पर charge frame हो सकता है, और सपोज मेरे अगेंस्ट कुछ चार्ज फ्रेम हो सकता है एंड ऑन द बेसिस ऑफ दैट मुझे अरेस्ट किया जा सकता है, एंड नेक्स्ट सिचुएशन इज दैट रीजनेबल पॉसिबिलिटी ऑफ द एप्लीकेंट्स प्रेजेंस नॉट बीइंग सिक्योर्ड एट द ट्रायल ही माइट एब्सकॉन्ड, मतलब जहां पर लगता है कि एंटिसिपेटरी बेल ग्रांट करने से वो भाग जाएगा। नंबर 4, टेम्पर विद द एविडेंसेस, मतलब वो एविडेंस को टेम्पर कर सकता है, एंड ये सारा पॉइंट्स अभी मैंने जो बताई ये कंसिडर करना ही पड़ेगा वाइल गिविंग एंटिसिपेटरी बेल, एंड दीज आर द पॉइंट्स दैट इज फ्लोइंग फ्रॉम द एमिनेंट केस दैट इज गुरबख्श सिंह सिबिया वर्सेस स्टेट ऑफ पंजाब। आई हैव गिवन द साइटेशन ऑन द स्क्रीन, यू कैन राइट दिस डाउन, एंड दिस इज एमिनेंट केस वाइल राइटिंग द आंसर इन द जुडिशरी एग्जाम एज वेल एज इन द लॉ एग्जामिनेशन, यू हैव टू कोट दिस केस इन ऑर्डर टू फेच मोर मार्क्स। सो नाउ लेट्स कम टू अनदर केस दैट इज बालचंद जैन वर्सेज स्टेट ऑफ MP। आई हैव ऑल्सो गिवन द साइटेशन ऑन द स्क्रीन, यू कैन टेक दिस डाउन। हियर इन दिस केस इट वॉज हेल्ड दैट द ऑर्डर बिकम्स ऑपरेटिव ओनली ऑन अरेस्ट एंड इट इज़ नॉट अ पासपोर्ट ऑफ कमीशन ऑफ क्राइम। इस केस में बोला गया था ये जो एंटिसिपेटरी बेल का ऑर्डर है ये कब ऑपरेटिव होगा, जब वो इंसान अरेस्ट मतलब होने ही वाला है एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम, मतलब ऑन द मोमेंट ऑफ अरेस्ट ये ऑर्डर ऑपरेटिव होगा, एंड एंटिसिपेटरी बेल जहाँ पर ग्रैंड किया गया है, एंड दैट डजेंट मीन इट इज़ अ पासपोर्ट ऑफ कमीशन ऑफ द क्राइम। नाउ लेट्स कम टू अनदर एस्पेक्ट दैट हैज़ बीन एडेड बाय द 2005 अमेंडमेंट एक्ट, दैट इज़ सबसेक्शन 1A। सबसेक्शन 1A बोल रहा है दैट नोटिस देना पड़ेगा पब्लिक प्रोसिक्यूटर एंड सुपरिंटेंडेंस ऑफ पुलिस जो है उनको 7 days नोटिस देना पड़ेगा बिफोर ग्रांटिंग एंटिसिपेटरी बेल, एंड दिस प्रोविजन इज बेस्ड ऑन ऑडी ऑल्ट्रम पार्टम, मतलब अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड, ये जो ऑडी ऑल्ट्रम पार्टम है इसके ऊपर बेस्ड करके सबसेक्शन 1A लाया गया है, एंड सबसेक्शन 1B ऑल्सो हैज़ बीन एडेड बाई 2005 अमेंडमेंट एक्ट विच स्टेट्स दैट एट द टाइम ऑफ फाइनल हियरिंग जो एक्यूज्ड पर्सन है उसका प्रेजेंस ऑब्लिगेटरी है, ठीक है, ये भी 2005 अमेंडमेंट एक्ट द्वारा लाया गया है। नाउ लेट्स कम टू अनदर अमेंडमेंट एक्ट दैट इज 2018 अमेंडमेंट एक्ट, एंड बाय दिस अमेंडमेंट एक्ट सबसेक्शन 4 हैज़ बीन इनकॉर्पोरेटेड। सबसेक्शन 4 बोल रहा है दैट वेयर द ऑफेंस इज अट्रैक्टिंग एनी काइंड ऑफ रेप रिलेटेड ऑफेंस एंड वेयर द विक्टिम इज बिलो द 12 ईयर्स ऑफ एज एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम जो एक्यूज्ड है उनको एंटिसिपेटरी बेल ग्रांट नहीं किया जाएगा।
So, at this point of time, we can have mainly two prerequisites. Number one, offense को एक non-bailable offense होना ही पड़ेगा. And grave apprehension that वो arrest हो सकते हैं, ये होना पड़ेगा. So, these are the two prerequisites और sine qua non ये रहना ही पड़ेगा in order to file an application for anticipatory bail. Now, let's come to another practical aspect. That is, what do you mean by the term reason to believe? I have told you at the beginning of this video that what is the reason to believe, ye jo term subsection 1 par use kiya gaya hai, iska matlab kya hai? It means that the grounds on which the accused person is of the opinion that mujhe arrest kiya ja sakta hai, ye genuine hona chahiye. ठीक है, मतलब आपको मन ही मन आप डर के, मतलब आप कुछ इमेजिन करके सोच रहे हो मुझे अरेस्ट किया जा सकता है, कोई मतलब आप आपका मन में एक डाउट है मुझे कोई नॉन बेलेबल ऑफेंस के लिए एक्विजिशन दिया जाएगा एंड आई माइट गेट अरेस्टेड. ये सारा मतलब इमेजिनरी एंड वेग एग्जैजरेटेड थिंकिंग नहीं होना चाहिए. मतलब एक जेन्युइन एंड रीजन टू बिलीव, मतलब जहाँ पर रीजनेबल ग्राउंड है एंड ही इज लाइकली टू बी अरेस्टेड. लाइकली टू बी अरेस्टेड मतलब जहाँ पर एक फाउंडेशन बन रहा है एंड ग्रेट पॉसिबिलिटी बन रहा है दैट आपका अरेस्ट हो सकता है. एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम आपको कोर्ट को बताना पड़ेगा व्हाट आर द रीजंस एंड व्हाट आर द सफिशिएंट ग्राउंड यू नो फॉर द पर्पस ऑफ बिलीविंग दैट आई माइट गेट अरेस्टेड बाय द पुलिस ऑफिसर. ये सारा चीज़ आपको बताना पड़ेगा वो एप्लीकेशन आप जब फाइल कर रहे हो. एंड दिस हैज़ बीन स्टेटेड इन द केस ऑफ गुरबख्श सिंह सिब्बिया वर्सेस स्टेट ऑफ पंजाब 1980 इन दिस केस. सो आई टोल्ड यू दिस केस इज़ वेरी मच इंपॉर्टेंट, यू हैव टू राइट दिस केस इन योर आंसर. एंड नाउ लेट्स कम टू दैट एंटिसिपेटरी बेल का टाइम लिमिट क्या होता है. एंटिसिपेटरी बेल का पहले तो बहुत सारा केसेस में बताया गया था एंटिसिपेटरी बेल लास्ट करेगा दैट इट विल ऑर्डिनरली टेन्योर टिल द एंड ऑफ द ट्रायल. ट्रायल जब तक मतलब कंटिन्यू होता रहेगा एंटिसिपेटरी बेल का लिमिटेशन पीरियड भी तब तक रहेगा. बट कोर्ट का पावर है ये बोलना दैट आपके लिए एंटिसिपेटरी बेल एक लिमिटेड ड्यूरेशन के लिए ग्रैंड किया जा रहा है. ठीक है, सो इट इज़ ऑन द डिस्क्रिशनरी पावर ऑफ द कोर्ट बट अनलेस अदरवाइज इंडिकेटेड एन ऑर्डर फॉर द एंटिसिपेटरी बेल विल लास्ट टिल द एंड ऑफ द ट्रायल. ओके, नाउ लेट्स कम टू अनदर एस्पेक्ट दैट इज एंटिसिपेटरी बेल का जो ऑर्डर है ये कैंसिल किया जा सकता है और नहीं. द आंसर इज येस बिकॉज अकॉर्डिंग टू सेक्शन 439 सबसेक्शन 2 ये बोल रहा है दैट जो बेल अंडर चैप्टर 33 में ग्रांट किया गया है उसको कैंसिल किया जा सकता है. सो जो बेल अंडर चैप्टर 33 में ग्रांट किया गया है उसको कैंसिल किया जा सकता है, मतलब सेक्शन 438 इज आल्सो अंडर चैप्टर 33, राइट, उसको भी कैंसिल किया जा सकता है. नाउ लेट्स कम टू अनदर प्रैक्टिकल एस्पेक्ट. सपोज मानो कि एक को एक्यूज्ड है, ठीक है, एक एक्यूज्ड को बेल ग्रांट किया गया है एंड दूसरे को ग्रांट नहीं किया गया है, ऐसा क्या हो सकता है? सुप्रीम कोर्ट एक्चुअली बोला है दैट इफ अ को एक्यूज्ड हैव बीन ग्रांटेड बेल इट कैन बी ग्रांटेड एंड दिस हैज बीन हेल्ड इन द केस ऑफ कमलजीत सिंह वर्सेस स्टेट ऑफ पंजाब. सो इन दिस केस इट वाज हेल्ड बाय द सुप्रीम कोर्ट अगर कोई को एक्यूज्ड को बेल ग्रांट किया गया है एंड जो दूसरा एक्यूज्ड है उसको भी बेल ग्रांट किया जा सकता है. ओके, सो नाउ लेट मी टेल यू हाउ विल यू राइट द आंसर इन द जुडिशियरी. जुडिशरी एग्जाम में आपको पूछा जा सकता है व्हाट इज एंटिसिपेटरी बेल और व्हाट सेक्शन 438 इज ऑल अबाउट, मतलब ऐसा क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा. सो पहला पॉइंट आप नोट डाउन कर लीजिए, आपको पहले बताना पड़ेगा एंटिसिपेटरी बेल क्या है, एंटिसिपेटरी बेल का प्रोविजन कहाँ पर है, जो सबसेक्शंस बताया गया है वो इन योर ओन लैंग्वेज एक्सप्लेन करना है, उसके बाद गुरबख्श सिंह सिब्बिया का जो केस है वो बताना पड़ेगा एंड व्हाट आर द फैक्टर्स दैट आई टोल्ड यू दैट एविडेंस को टेम्पर नहीं कर सकता है, इंडिया छोड़ के नहीं जाएगा, किसी को डराएगा धमकाएगा नहीं. सो दीज आर द पॉइंट्स यू हैव टू इनकॉर्पोरेट इन योर आंसर एंड लेटर ऑन यू हैव टू इनकॉर्पोरेट सर्टेन प्रैक्टिकल एस्पेक्ट्स दैट हैव टोल्ड यू जस्ट नाउ. नाउ लेट्स कम टू लॉ स्टूडेंट. अगर लॉ स्टूडेंट्स को ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाए, आप लोग ये बता सकते हो एंटिसिपेटरी बेल का प्रोविजन कहाँ पर है, एंटिसिपेटरी बेल का कंसेप्ट क्या है, ये इसको थोड़ा थोड़ा करके आप एक्सप्लेन करेंगे एंड जो सबसेक्शन बताया गया है सबसेक्शंस को इन योर ओन लैंग्वेज में ही बताना पड़ता है. ओके, आप पैराग्राफ फॉर्म में लिख सकते हैं और पॉइंट मतलब 1 2 3 करके पॉइंट करके बोल सकते हैं
or if you want you can say like this that according to subsection 1 this has been stated. Okay, आप ऐसे बोल सकते हैं. एंड गुरबख्श सिंह सिब्बिया का जो केस है जो कॉन्स्टिट्यूशनल 5 बेंच जजेस ने डिसाइड की है एंड उसको भी आप मेंशन करना ना भूलिएगा. एंड कंडीशंस जो एंटिसिपेटरी बेल ग्रांट करने के लिए जो सारा कंडीशंस होता है वो सारा कंडीशंस को मेंशन करते हुए आप आपके आंसर वाइंड अप कर सकते हैं. सो आई होप यू हैव गॉट द क्लियर कंसेप्ट. सो आई होप आपको समझ में आया होगा व्हाट इज़ द कंसेप्ट रिगार्डिंग एंटिसिपेटरी बेल एंड कैसे आपको आंसर फ्रेम करना है इन ऑर्डर टू क्रैक द एग्जाम और इन ऑर्डर टू फेच मोर मार्क्स इन द एग्जामिनेशन. सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया है. अगर पसंद आया है प्लीज़ लाइक शेयर एंड कमेंट योर वैल्यूएबल फीडबैक्स एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माई चैनल. आई विल सी यू ऑन द अदर साइड विद अनदर वीडियो. टिल देन स्टे ब्लेस्ड स्टे हैप्पी. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो.